ठीक है, आप चेंजेस इन द स्लाइड डिजाइन. सो देर आर मेनी मैथड्स, देर इज अ लिस्ट ऑफ दीज मैथड्स, राइट डाउन इन योर नोटबुक्स और डायरी बुक्स, वट एवर यू आर हैविंग. तो बेटा क्यों नहीं लेके आए क्लास में? क्लास में नोट्स, क्लास में नोट्स चाहिए होते हैं. ओके मैम, आपकी वॉइस क्रैक कर रही है. घर चले जाओ, स्क्रीनशॉट तो घर आ ही जाएंगे. ओके, देयर आर मेनी मेथड्स फॉर इंसर्टिंग. आपकी वॉइस तकरार. आप आ रही है? यस मैम. यस मैम. फॉर इंसर्टिंग न्यू स्लाइड देयर आर मेनी मेथड्स. फाइव मेथड्स आर रिटन हियर. देयर आर सिक्स मेथड्स, एक जो कवनू ने कल बताया था. Insert menu slide option, that is the first method. Second method, right click on the present slide. किसी भी slide पे right click करेंगे, choose the option slide and choose the new slide. Third method is right click on slide in the slide pane and then choose the new slide option. Keep yourself mute, everyone. Okay, and the fourth method is slide button on presentation toolbar. And the by fifth method, right click anywhere in the slide sorter view and choose new slide option. See, we are going to use all these methods one by one. Anji, first method, insert menu, slide option. Second method, right click on the slide, slide, new slide. ठीक है. थर्ड मेथड, राइट क्लिक इन द स्लाइड पेन, चूज न्यू स्लाइड ऑप्शन. ओके, फोर्थ मेथड, इन द स्लाइड सॉर्टर व्यू, राइट क्लिक ऑन द स्लाइड एंड चूज न्यू स्लाइड. एंड फिफ्थ मेथड इज, व्हाट इज द फिफ्थ मेथड? मैम, स्लाइड आइकन, स्लाइड प्रेजेंटेशन टूल बार. दिस इज द प्रेजेंटेशन टूल बार. Here we are having the new slide button on the presentation toolbar. A sixth method, click on the slide in the slide pane and press enter key. Okay, six methods are there. One, insert menu slide option. Second, right click on the slide, slide, new slide. Third method, right click on slide pane, choose new slide option. Presentation toolbar, slide option. New slide नहीं है वहां पे, slide option. ठीक है. Fifth method, slide sorter view, right click, new slide. ठीक है. Okay. Next is various math. What are the various buttons on presentation toolbar? One is new slide button. Second is slide layout button to change the layout of the slide. Like this. And third is slide design button. Fourth is slide show button. Shortcut key F5. And you can down click kar sakte ho, down arrow pe. You can add the visible buttons, duplicate slide and expand slide. Ma'am, is it new slide or slide button? Slide button. Slide button. Okay, ma'am. डुप्लीकेट स्लाइड टू क्रिएट अ डुप्लीकेट ऑफ स्लाइड, जैसे हमने कल क्रिएट करे थे. माइनर से ओके. नेक्स्ट इज हाउ टू एड, दीज आर द नेम्स ऑफ द बटन्स ऑन प्रेजेंटेशन टूल बार. डुप्लीकेट स्लाइड, स्लाइड शो, स्लाइड, स्लाइड लेआउट, स्लाइड डिजाइन एंड एक्सपैंड. ठीक है, ये दूसरी दो बार आ गए. क्लियर? ठीक है, सिक्स बटन्स आर देयर. नेक्स्ट इज वेरियस मेथड्स टू रन द स्लाइड शो. वन, अभी अभी हमने देखा स्लाइड शो बटन ऑन प्रेजेंटेशन टूल पर. शॉर्टकट की F5. स्लाइड शो मेन्यू, स्लाइड शो ऑप्शन. ठीक है, राइट क्लिक ऑन द स्लाइड इन वर्क एरिया एंड चूज द स्लाइड शो ऑप्शन. व्यू मेन्यू, स्लाइड शो ऑप्शन.
two menus, slideshow menu, view menu. Right click, slideshow button, and shortcut key. Like this. This is a slideshow button, shortcut key F5, slideshow menu, slideshow option, view menu, slideshow option. Okay? Right click on the slide and slideshow option. There can be questions, no? Name, give the 5 methods to run the slideshow, give 3 methods to insert a new slide. Depend karta, dekhte hain kya aayega. We will discuss. Let's see beta. Abhi decide nahi hua. Jab decide hoga, then I will tell. Okay. Okay. Next again. Next is various ways to apply slide design. One method was in the beginning. जब हम यह create करते हैं, wizard बनाते हैं, file menu new option करते हैं, wizard में आपके पास slide design की option आती है. Next is right click on the slide in the work area, choose the slide option and slide design. Second, right click on slide. Slide pane में slide design. जैसे slide pane पे क्लिक किया, new slide option आ रही थी. Right click करेंगे in the slide pane, slide design option will be there. Then slide design button on presentation toolbar. Fourth, format menu, slide design option. Format menu, slide design option. You must note down these things, but I'm not going to send my notes. मैं आपको ready made notes available नहीं कराऊंगी. That doesn't mean कि आप क्लास में बिल्कुल हाथ पे हाथ धरके बैठे रहो और बाद में कहो कि मैम नोट्स भेज देना. ये मैंने पेंस दी है ना, दो बोला लिखो, निकाले मैंने स्टार्टिंग में, शेयर कर लो फिर. ओके, नाउ राइट क्लिक ऑन द स्लाइड. Slide design option, slide layout is also there. That means one method to change the layout is slide layout option. Right click in slide layout option. Second method, right click on the slide, choose slide, slide design or slide layout or new slide or delete slide. Okay, then on the presentation toolbar, there is a layout option and slide design option. To change the layout, format menu, slide design option. Similarly, same methods आपके पास आ रहे हैं slide layout change करने के. कौन-कौन से? Format menu, slide layout option. Right click on the slide in the slide pane. This is a slide pane. Now slide pane, slide layout option. Then third method, right click on the slide in the work area, slide option. And then slide layout option. यहाँ पर एक option ज़्यादा है, ठीक है? And slide layout button on presentation toolbar, ठीक है? Same methods for slide design, same methods for a slide layout, say almost same methods for new slide. New slide के लिए format menu नहीं आएगा, insert menu आएगा, ठीक है? Slide show, F5. Slideshow menu, view menu, right click on the slide and choose the slideshow option and yes. Okay. Similarly, changing the slide layout, format menu, slide layout. Choose the slide layout in task pane also. This method is there. हमारे पास right side पे task pane आ रही है सीधी. हमें किसी menu में जाने की ज़रूरत ही नहीं है. सीधा task pane पे click करो. Then third method, right click on the slide in the work area, choose slide, slide layout. Right click on the slide in the slide pane and choose slide layout. ठीक है? Similarly, how to delete the slide? Three methods to delete a slide. Chaliye. Right click on the slide in the slide sorter view. Choose delete slide option.
Right click on the slide in the work area, choose slide, delete slide. Right click on the slide in the slide pane, choose delete slide, or simply click on the slide in the slide pane, press delete key from the keyboard. Press backspace key or delete key from the keyboard. See. Dekho, slide layout option is there. ठीक है, slide layout option is here. You can choose any layout from here. One method is this. Right click on the slide, slide, delete slide. ठीक है, right click on the slide in the slide pane, delete slide, or select the slide, press delete or backspace. ठीक है, कितने methods हो गए, दोबारा बोलो. Four. Right click on the slide in slide pane, choose delete slide option. ठीक है, then right click on slide in the work area, slide, delete slide. ठीक है, then slide pane and press the delete key. Or you can also go to the slide sorter view, right click on the slide and choose the delete slide option. ठीक है, अब यहाँ पे नहीं आ रही है, क्यों नहीं आ रही है? Because single slide is there. Single slide is there. Single slide is there. That's why नहीं आ रही. Now there will be a delete slide option. ठीक है. Normal view में भी same था. Right click, delete slide. Right click, slide, delete slide. ठीक है, जो work area में right click कर रहे हैं उसमें एक menu अलग आ रहा है slide, फिर उसके अंदर options आ रही. ठीक है, डन, ओके. सिमिलरली यू कैन हाइड और अनहाइड द स्लाइड्स. अब पे पूरी प्रेजेंटेशन बन गई, 15-16 स्लाइड्स हैं. प्रेजेंटली मुझे लग रहा है कि मुझे ये स्लाइड कम करनी है, मेरे पास टाइम कम है, आई वांट टू हाइड अ फ्यू स्लाइड. डिलीट कर दोगे तो आपके लिए परमानेंट डिलीट हो गया ना. हाइड मीन्स टेम्परेरीली हाइड हो गई है प्रेजेंटेशन के अंदर, आप उसको वापस स्लाइड शो में नहीं दिखेगी. अनहाइड कर सकते हो लेटर ऑन. अनहाइड हो गई है, सिर्फ मेमोरी में है, कंप्यूटर में है, फाइल में है, बट आपको नजर नहीं आ रही. ठीक है, डिलीट मींस आपने परमानेंटली कंटेंट ही डिलीट कर दिया. हाइड मींस कि लग रहा है ठीक है, आज मैंने प्रेजेंटेशन दी, मेरे पास टाइम था, मैंने फुल स्लाइड शो यूज कर लिया. नाउ कल मेरे पास टाइम कम है, मुझे कंटेंट को थोड़ा कम करना है, या जिस ऑडियंस को मैं डिस्प्ले कर रही हूँ मुझे इनपे उनको ये सारा कंटेंट चाहिए नहीं, मुझे सिर्फ ये चार स्लाइड्स भी डिस्प्ले करवानी है. So on that case, we can hide the slides temporarily. Later on, when we need it again, we can unhide it. So you can hide and unhide the slides. This option is available in PowerPoint also. You can hide or unhide the slides. Again, right click on the slide pane, choose hide slide option, or right click in the slide sorter, choose hide slide option. दोनों ऑप्शंस हैं, सेम मेथड है. स्लाइड सॉर्टर व्यू में जाके भी हाइड स्लाइड कर सकते हैं, बिकॉज़ स्लाइड सॉर्टर व्यू इज गिविंग यू द ओवरऑल व्यू ऑफ ऑल द स्लाइड्स. इट इज डिस्प्लेइंग ऑल द स्लाइड्स एट वन टाइम. तो आप उसमें से चेक कर सकते हो कि मुझे कौन कौन सी स्लाइड रखनी है, कौन सी डिलीट हाइड करनी है. तो आप वहां पे अनहाइड कर सकते हो, और यू कैन यूज द स्लाइड पेन. स्लाइड सॉर्टर व्यू और नॉर्मल व्यू में स्लाइड पेन. Like this. Normal view में slide pane, hide slide option. That slide will be right click. Right click on the slide, choose hide slide option. ठीक है, and go to the slide sorter view, जहाँ पे आपको पूरा overall view नजर आ रहा है. You can select the slide, right click, hide slide. ठीक है, slide show में अब ये नजर नहीं आएगी. चलो इसमें कुछ content लिख लेते हैं, तो क्या आपको पता चल जाएगा. फर्स्ट स्लाइड, ठीक है, सेकंड में लिख रही हूँ, सेकंड स्लाइड. आपको 10, तो बेटा प्रेजेंटेशन एडिटिंग मोड में है, नॉर्मल व्यू में स्लाइड शो में नजर नहीं आएगी ना. थर्ड स्लाइड, ठीक है, नाउ आई एम गोइंग टू रन द स्लाइड शो. फर्स्ट स्लाइड, थर्ड स्लाइड, सेकंड नहीं आई, सेकंड स्किप हो गई. मैंने हाइड की है ना,
ये देखो ये हाई डू यू, ये ग्रे लाइंस आ रही है, इट इज शोइंग कि दिस स्लाइड इज हिडन, राइट क्लिक अनहाइड, कहां दिखेगी? तो बेटर एडिटिंग मोड में आपको नजर आ रही है, राइट एडिटिंग मोड में आपको नजर आ रही है, इट शुड बी देयर, हाँ इट शुड बी देयर, देयर विल बी अ Yes, Dhiren. मैम show slide. हाँ? Slow slide show कर रहा है. मैम मेरे वाले में show slide show कर रहा है. Show slide कर रहा है ना? It should be there. मैम वो है आप में भी दिख रहा है. हाँ. Unhide नहीं था, show slide option. Okay. Clear? Okay. क्लियर है? अब अगर हम इसको रन करेंगे तो इट विल डिस्प्ले ऑल द थ्री स्लाइड्स ड्यूरिंग द स्लाइड शो. ओके, नेक्स्ट थिंग जो हमने कल किया था, हमने वी हैड क्रिएटेड अ प्रेजेंटेशन. मैंने आपको एक टास्क दिया था कि आपको 10 स्लाइड्स के साथ अपना ओपन ऑफिस राइटर टॉपिक को एक्सप्लेन करना है. किया नहीं होगा? किया था. यस धीरेन, बलजीत. यस बलजीत मैम, आई हैव डन. ओके, यू वांट टू शेयर इट? Yes, ma'am. Okay, just give me 5 minutes. After that, I will allow you to share. Okay, now we are going to do one time we are clicking on the object in the text box. It is giving me the blue handles for resizing. Second time when I click it, it is giving me the red handles for rotation. Okay, jab rotation handles hain, then you cannot resize it. अगर आपके पास ब्लू कलर के हैंडल्स है, रीसाइजिंग हैंडल्स है, देन यू कैन रीसाइज इट ऑब्जेक्ट, मूव इट. ठीक है, व्हेन देयर आर रेड कलर हैंडल्स, दे आर द रोटेशन, दे आर फॉर रोटेशन, यू कैन नॉट मूव इट, यू कैन नॉट मूव इट. नाउ क्लिक हियर, अगेन क्लिक, वन टाइम क्लिक पे रेड, वन टाइम क्लिक पे ब्लू, वन टाइम क्लिक पे रोटेशन हैंडल्स, वन टाइम क्लिक पे रीसाइज हैंडल्स. ठीक है, Now there is a toolbar. इस toolbar पे you can have the line colors if you want to give the border to the text box. जो text box या controls आपके पास already आ रहे हैं, you can click on this line. Line style choose कर सकते हो, line का color ले सकते हो, and you can also give the fill color. Now this is the line. This is the line color. Then there is a fill option. Fill option presently none है. You can have color, you can have gradients, you can have hatching, and you can have bitmap. Same options which we had used in writer also. If we are using color, you can choose a color. Which color you want to fill? Okay, you can choose any color. Or if you want to have gradients, you can have the gradients. You can choose any gradient. कहीं नहीं आया बेटा, ऊपर टूल बार दी हुई है. दिस इज अ टूल बार, फॉर्मेटिंग टूल बार. एक तरह से बेटा ये टेक्स्ट ड्राइंग ऑब्जेक्ट की फॉर्मेटिंग टूल बार है. दिस इज नॉट फॉर्मेटिंग टूल बार, ऊपर स्टैंडर्ड टूल बार है. फॉर्मेटिंग टूल बार पे आपको फॉन्ट की फॉर्मेटिंग होती है. ठीक है, ये आपके पास है ड्रॉइंग ऑब्जेक्ट की टूल बार. व्यू मेन्यू टूल बार्स, यू कैन सी ड्रॉइंग जो नीचे आ रही है, प्रेजेंटेशन टूल बार जो यहाँ लेफ्ट साइड राइट साइड पे आ रही है, देन लाइन एंड फिलिंग टूल बार. ठीक है, वन इज योर स्टैंडर्ड टूल बार. ओके, नाउ सिमिलरली वी कैन क्लिक ऑन द सेकेंड बॉक्स. इफ यू वॉन्ट टू रीसाइज इट, यू वॉन्ट टू एड सम अनदर बॉक्स, यू कैन एड. देन इफ यू वॉन्ट टू चेंज द कलर्स, मुझे यहाँ पे इसको कलर्स चेंज करने हैं, आई कैन गिव द ग्रेडियंट्स. मोस्टली सिंगल कलर और ग्रेडियंट्स आर ओके. ग्रेडियंट्स भी बहुत ज्यादा आपके लाउड नहीं होने चाहिए, बिकॉज अदरवाइज टेक्स्ट विल नॉट बी विजिबल. ठीक है, देन ग्रेडियंट्स, यू कैन हैव द शेडो ऑल्सो, देन यू कैन हैव द बॉर्डर्स, बॉर्डर विड्थ, बॉर्डर कलर. टेक्स्ट टेक्स्ट रैप नहीं है. ठीक है, क्लियर? नाउ हाउ टू चेंज द बैकग्राउंड कलर ऑफ द स्लाइड.
How to change the background color of the slide? ये बेटा ये तो selected object है ना, इसका fill हो रहा है slide. Format menu, page option. Format menu, page option. Dialog box will appear. ठीक है, starting में नहीं आता. This is the background. There are two tabs. Page setup में आपके पास दो tabs हैं. Page setup dialog box is there. Page setup में you are going to set up the page. ये आपके margins होते हैं slide के, margins और width और height है. We are going to background. Background में fill none है. Selected color and choose the color that you want to fill. Okay. Click on OK. Background settings for all page or single page? फिर इसको नो कर दो. अगर ऑल करेंगे तो सेम विल बी अप्लाई टू ऑल द पेजेस. ठीक है, सिमिल फॉर्मेट मेन्यू, पेज, कलर, हैचिंग और बिटमैप. हैचिंग में यू कैन हैव द हैचिंग्स. क्लिक ऑन ओके. यस करेंगे, ऑल पे आ रहा. बिटमैप में इमेजेस सेलेक्ट द इमेज, इमेज दी हुई है वहां पे. पेज, बिटमैप, दीज आर द पैटर्न दिए हुए ऑलरेडी. पैटर्न दिए हुए. ओके, अप्लाई. बैकग्राउंड में पेज, बिटमैप्स. ठीक है, दीज आर द बिटमैप्स जो रेडीमेड अवेलेबल है, अभी वो कर रहे हैं. ठीक है, आपको राइटर में बताया था मैंने, आप और ऐड कर सकते हो. हाँ, यू कैन ऐड द पिक्चर्स आल्सो. जैसे आप स्लाइड्स में अपने पिक्चर्स लगानी है, इनपुट डिवाइसेस पे बना रहे हैं, इनपुट डिवाइस की पिक्चर्स लगानी है, कीबोर्ड, माउस. ठीक है, तो यू कैन ऐड द पिक्चर्स. आई टोल्ड यू, यू कैन ऐड पिक्चर्स इन टू वेज, वन फ्रॉम गैलरी, वन फ्रॉम फाइल. हाँ, वो दैट ऑप्शन. हाँ, इंसर्ट में आएगा, करेंगे. ठीक है, presently we are doing one thing, one formatting the text boxes and changing the background color of the slides. Changing the background color of the slides, choose format menu, page option. Page setup dialog box is there. Two tabs are there, page, background. Choose the background tab given in book. Choose the background tab and choose the color, gradient, hatching or bitmap. Four options. Question can be there. What are the four fill options? ये fill options है ना, चाहे वो box में, text box में fill करे, चाहे वो background में fill करे. There are four fill options. Color, gradient, hatching, bitmap. ठीक है, clear? क्यों नहीं पूछ सकते? Font color क्या है? Alignment. पैराग्राफ, अलाइनमेंट, पैराग्राफ, बुलेट्स एंड नंबरिंग, पैराग्राफ, इंडेंट्स, पैराग्राफ, ग्रो फॉन्ट, कैरेक्टर. ठीक है, हो सकती है, क्यों नहीं हो सकते. हाँ जी, एनी डाउट टिल नाउ? ओके दलजीत, इफ यू वॉन्ट टू शेयर योर स्लाइड्स, ओके शेयर इट. Yes, anyone else? किसी और ने प्रेजेंटेशन बनाई है, यू कैन शेयर योर प्रेजेंटेशन एंड वी कैन डिस्कस इट इन द क्लास. ओके, शो स्लाइड शो रन करो. ओके, ट्रांजिशंस. जस्ट अ मिनट दलजीत, गो बैक टू द प्रीवियस स्लाइड, सेकेंड स्लाइड. बेटा प्रेस द बैक लेफ्ट एरो की, प्रेस द लेफ्ट एरो की. जस्ट अ मिनट. ओके, नाउ स्टॉप हियर. नाउ यहां से देखो बेटा, आपका हेडिंग जो है आपने सेंटेंस केस में लिखा है, फीचर्स डिजाइन में आ जाओ, नॉर्मल मोड में आओ. सेकंड स्लाइड पे क्लिक करो.
हेडिंग आपका देखो सेंटेंस केस में है और जो पॉइंट्स आ रहे हैं वो कैपिटल केस में है, अपर केस में है, दैट शुड नॉट बी देयर. दूसरा जो फॉन्ट आप यूज कर रहे हो, जो फॉन्ट आप यूज कर रहे हो दैट फॉन्ट इज अवेलेबल ओनली इन कैपिटल केस एंड पॉइंट्स नेवर शुड बी इन कैपिटल केस अनलेस देयर इज अ फुल फॉर्म. हेडिंग कैन बी इन कैपिटल केस बट नॉर्मली जो हम टेक्स्ट लिखते हैं दैट शुड नॉट बी इन कैपिटल केस. ठीक है, प्रेजेंटेशन टिप्स है. वन, नो योर ऑडियंस. चेक करो कि आपने किस ऑडियंस को अपनी प्रेजेंटेशन प्रेजेंट कर रहे हो. आपकी प्रेजेंटेशन का कंटेंट, डिजाइन, कलर कॉम्बिनेशन अकॉर्डिंग टू दैट. इफ यू आर प्रेजेंटिंग योर टॉपिक टू अ किड्स, लिटिल किड्स, कलर्स विल बी वेरी वाइब्रेंट, थोड़े से ब्राइट वाइब्रेंट्स होंगे. ठीक है, इफ यू आर प्रेजेंटिंग अ प्रोफेशनल प्रेजेंटेशन इन एनी मीटिंग तो इट शुड नॉट बी, कलर शुड नॉट बी वेरी लाइट, ब्राइट नहीं होने चाहिए. एनिमेशन बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए. देयर शुड बी वेरी सिंपल. यूज ओनली वन और टू फॉन्ट्स, दो से ज्यादा, दो या तीन से ज्यादा फॉन्ट यूज नहीं होने चाहिए स्टाइल्स. कलर्स कॉम्बिनेशन शुड बी सेम ऑन ऑल द स्लाइड्स. हेडिंग का साइज और कंटेंट का साइज एंड स्टाइल शुड बी सेम. एनिमेशन शुड बी सिमिलर, सेम होनी चाहिए ऑलमोस्ट. ठीक है, यूज द स्पेस वेरी वाइजली. जो आपकी स्पेस है, आपके पास कंटेंट प्रेजेंट करने के लिए स्पेस है, वो बहुत आराम से वाइजली यूज करो. ना बहुत ज्यादा क्राउडेड होना चाहिए और ना ही बहुत खाली होनी चाहिए. कंटेंट जो पॉइंट्स हैं, स्टेप्स हैं, जो भी आपने प्रेजेंट करने हैं, दे शुड बी टू द पॉइंट, प्रिसाइज पॉइंट्स एंड वेरी क्लियर. डू नॉट एलैबोरेट द पॉइंट्स. एलैबोरेट जो करना है वो प्रेजेंटर ने करना है. ठीक है, डू नॉट राइट ऑल द कंटेंट. जैसे हम वर्ड में, डॉक्यूमेंट में सारा कंटेंट लिख के दे देते, डू नॉट राइट ऑल द कंटेंट. ठीक है, गिव प्रिसाइज पॉइंट्स. नाउ ये जो आपने फॉन्ट लिया दलजीत, दिस फॉन्ट कैन बी यूज फॉर हेडिंग्स बट नॉट फॉर कंटेंट. ठीक है, अदरवाइज आई पर्सनली आई डू नॉट लाइक दिस फॉन्ट. ओके, नेक्स्ट थर्ड स्लाइड पे आओ. थर्ड स्लाइड शो करो. ओके, अगेन हियर You can switch the font. ऊपर जो font लिया आपने वो आपका वो होना चाहिए जो आपने content में लिया. ठीक है, okay. Next one. Okay, last is only for thank you. ठीक है, add more slides. You can add pictures here also. कैसे? If you are giving me the methods to open and save, you can have the screenshots for a file menu open option. Click करके उसको select करके उसका print screen लेके आप उसकी picture लगा सकते हो, like this. Okay. जारी. यहाँ पे देखो, जैसे हमने मेथड्स एक्सप्लेन किए हैं, वी हैड पेस्टेड द पिक्चर्स स्क्रीनशॉट्स, तो सेम वे यू कैन प्रेजेंट देम इन द स्लाइड आल्सो. ठीक है, टू एक्सप्लेन योर टॉपिक. क्लियर? हाँ जी, क्लियर है? ओके.